तो सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल एमडी क्लासेस को एंड क्लिक करिए बेल आइकॉन पे इम्पोर्टेंट एजुकेशन वीडियोस देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। देखिए 9 अगस्त के सेकंड शिफ्ट का आपको पता है कि सेकंड शिफ्ट का जो पेपर है वो 2 बजे पेपर खत्म हो गया है। तो सेकंड शिफ्ट से जो भी क्वेश्चन मिल पाए हैं हम वो सब आपके सामने लेके आ चुके हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है सेकंड शिफ्ट की ये। जिन बच्चों को भी देखिए सेकंड शिफ्ट में कौन कौन से क्वेश्चन पूछेगा उनके बारे में डिस्कस करते हैं। इससे पहले आपको बता दें कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन पर क्लिक करिए, जिससे आपको जो भी वीडियो अपलोड होंगी उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएंगी। देखिए हम लोग वीडियो को लगातार अपलोड कर रहे हैं तो हो सकता है आपको नोटिफिकेशन ना मिल पाए ड्यू टू टेक्निकल रीजन। कुछ टेक्निकल रीजन हो सकता है जिससे आपको नोटिफिकेशन नहीं मिल सकती है। तो आपको करना क्या है, चैनल पर लगातार विजिट करते रहिए। हम आपको मैथ की पूरी ऑनलाइन वीडियो प्रोवाइड करेंगे, पूरी जो सोल्यूशन क्वेश्चन पूछे गए हैं। जैसे जो मुझे क्वेश्चन मिलेंगे मैं आपको मैथ के ऑनलाइन पूरे सोल्यूशन प्रोवाइड कराऊंगा, जीएस के कंप्लीट सोल्यूशन प्रोवाइड कराऊंगा। तो लगातार आपको वीडियो मिलेगी। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना पड़ेगा और साथ ही साथ बेल आइकॉन पे क्लिक करना पड़ेगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। देखिए आप टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर ज्वाइन करके सारे क्वेश्चन वहाँ पे अपना सेंड कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग कौन कौन से क्वेश्चन पूछेगा। देखिए कृत्रिम वर्षा पूछा गया था। कृत्रिम वर्षा कैसे होती है, तो सिल्वर आयोडाइड इसमें रीजन है। कृत्रिम वर्षा का रीजन क्या है, सिल्वर आयोडाइड। ठीक है, ये क्वेश्चन आया था इंपॉर्टेंट। एक क्वेश्चन आया था, ये कंप्लीट पता नहीं चल पाया कि अल्ट्रासाउंड को सिड्यूस किया जाता है या फिर अल्ट्रासाउंड को डिटेक्ट किया जाता है, ऐसा कंप्लीट ऑप्शन नहीं मिल पाया। देखिए एक क्वेश्चन आया था कि ट्रायंगल काउंटिंग से एक क्वेश्चन रिलेटेड आया था। आपको पास कोई ट्रायंगल दिया था, लोगों ने बताया कि ट्रायंगल सिंपल ही था कुछ, लेकिन ये कौन सा ट्रायंगल था उसके बारे में कोई भी अभी तक जो खबर वो नहीं मिल पाई है। शायद ट्रायंगल जो था वो सिंपली ट्रायंगल था, ये लोगों ने कहा हुआ है। अगला क्वेश्चन आता है रीजनिंग में। देखिए पहले से हमने क्वेश्चन आया था कि 1900 को कौन सा दिन था। ठीक है, उसमें दिया था 8 मार्च 1900 को कौन सा दिन था। सेकंड से अपने क्वेश्चन आ गया 17 अगस्त 1989 को कौन सा दिन था। देखिए कैलेंडर के क्वेश्चन आ रहे हैं और लगभग सभी से अपने क्वेश्चन कैलेंडर के पूछे जाएंगे। तो मैं आपको कैलेंडर का पूरा एक वीडियो आज रात तक अपलोड करके दे दूंगा, ताकि कल जिनका पेपर है उनको आसानी हो जाए। ठीक है, तो आंसर बता देते हैं, इसका सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करा देंगे। 17 अगस्त 1989 को जो दिन था वो था ट्यूजडे। ठीक है, ट्यूजडे इसका सही आंसर है। अगला आया है कि फायर वायर जो होता है, फ्यूज वायर जो होता है, उसमें जो हम लोग लाइट्स लगाते हैं वो किस सीरीज में लगाते हैं। ठीक है, तो एक होता है पैरेलल, एक होता है सीरीज में। ठीक है, तो सीरीज में हम लोग लगाते हैं, पैरेलल नहीं लगाते। ठीक है, अगला तो एनआरसी से रिलेटेड क्वेश्चन आया था। जो असम में आपको पता है 40 लाख शरणार्थी थे, 40 लाख लोगों का आधार कार्ड नहीं बनना था। उन्होंने कई बार अप्लाई किया, तो फिर क्या हुआ गवर्नमेंट की तरफ से कि जिन्होंने अप्लाई किया था पिछली बार सिर्फ उन्हीं को इसका फायदा मिल पाएगा। तो एनआरसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था। ये क्वेश्चन शायद क्या यही था कि आसाम में कितने लोग हैं, या फिर आसाम से आया था कि एनआरसी का मामला कहाँ पे है, ऐसा ही क्वेश्चन आया था। लेकिन कंप्लीट क्वेश्चन नहीं मिल पाया। लेकिन आपको ये तो पता चल जा रहा ना कि क्वेश्चन का लेवल क्या है। क्वेश्चन कुछ हार्ड लेवल का तो है नहीं, क्वेश्चन का लेवल क्या है, एकदम सिंपल लेवल है। खाली आपको करना क्या है, चीज़ों को आपको यहाँ पे समझ के जाना कि पेपर हार्ड नहीं आ रहा। मैथ के क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं, मैथ के क्वेश्चन का वीडियो भी आपको मिल गया है, वहां से आप मैथ की वीडियो देख लीजिए। क्वेश्चन आपको लग जाएगा कितना आसान क्वेश्चन आया था, कुछ भी कठिन क्वेश्चन नहीं आया था। तो जिन्होंने मैथ की वीडियो अभी तक नहीं देखी, मैथ की वीडियो देख लें और आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें। ठीक है, देखिए टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको बच्चे मिलेंगे, वहाँ से आप चीज़ें शेयर कर सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल तुरंत ज्वाइन कर लीजिए और जिन्होंने मैथ की वीडियो अभी तक नहीं देखी हो, मैथ की वीडियो जरूर देख लें। चलिए दोस्तों बताते हैं, अगले पे हम लोग बात करते हैं कि चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर पूछा था आपसे, तो अरविंद सुब्रमण्यम है चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर। जिन लोगों का सही है, बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन सही होगा जिन्होंने करंट अफेयर्स को अच्छे से पढ़ा होगा, क्योंकि उन्हें पता होगा करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर की बात कर रहा है तो अरविंद सुब्रमण्यम इसका सही आंसर है। देखिए ये क्वेश्चन आया था कि सबसे पहली बार जीएसटी लागू करने वाला कंट्री कौन सा था। सबसे पहली बार जीएसटी लागू करने वाला कंट्री कौन सा था, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि सबसे पहली बार जीएसटी किस कंट्री ने लागू किया था। देखिए जीएसटी बता दें, भारत में 1 जुलाई को जीएसटी दिवस मनाया जाता है। ठीक है, भारत में 1 जुलाई को जीएसटी दिवस मनाया जाता है और सबसे पहले जिस देश में जीएसटी लागू हुआ था उसका नाम है फ्रांस। ठीक है, जिसका भी आंसर सही होगा वो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे। और देखिए जिस को भी कोई भी क्वेश्चन अगर याद हो, अगर जिन्होंने पेपर दिया हुआ है, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करके अपना क्वेश्चन बताया करिए कि सर ये क्वेश्चन आया, जिससे हमें आसानी होगी, हम आपको चीज़ों को बता सकेंगे थोड़ा सा। चलिए अगले क्वेश्चन बात करते थे कि बाबा रामदेव से रिलेटेड क्वेश्चन आया था कि अभी हाल ही में किस राज्य के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं, तो युवा शक्ति के लिए। तो बाबा रामदेव वाला सही आंसर होगा हरियाणा। ठीक है, हरियाणा बिल्कुल सही आंसर है। व्यास सम्मान किसको मिला है इस बार का, तो व्यास सम्मान मिला ममता जी को। ठीक है, ममता जी को मिला है इस बार का व्यास सम्मान। अगला था 2016 का ओलंपिक कहाँ हुआ था, तो 2016 का जो ओलंपिक था वो हुआ था ब्राज़ील में। ठीक है, 2016 का जो ओलंपिक था वो कहाँ हुआ था, वो ब्राज़ील में हुआ था। ये चीज़ आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन आया था किस मुख्यमंत्री के पिताजी एक महाराजा हैं, तो वसुंधरा राजे सिंधिया। ठीक है, वसुंधरा राजे सिंधिया के जो पिताजी थे वो एक राजा थे।
ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कौन से ऐसे मुख्यमंत्री जिनके पिताजी एक महाराजा हैं। तो आपको पता भी होगा, थोड़ा सा नाम भी लग रहा है ना, थोड़ा सा राजा टाइप वाला नाम लग रहा है, वसुंधरा राजे सिंधिया। तो इसी तरह इनके पिता के नाम में राजे आता था। तो ये क्या ये इनके जो पिताजी वो महाराजा हैं। देखिए एक सिंपल एकदम क्वेश्चन आ गया था आप सबके लिए, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन ही आया था कि टोटल नंबर ऑफ जोन बताना था रेलवे में। तो आपको बता दें रेलवे में जो टोटल नंबर ऑफ जोन है वो कुल मिला के हैं 17, ठीक है। लास्ट जो जोन है वो कोलकाता वाला है, कोलकाता मेट्रो वाला ही लास्ट जोन है। तो रेलवे की बात इन्होंने करा हुआ है, क्वेश्चन ये भी सही था, ये क्वेश्चन आना था, सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं, बिल्कुल कठिन क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं। तो टोटल नंबर ऑफ जोन्स आपसे पूछे थे, टोटल नंबर ऑफ जोन्स थे वो थे 17। अगले हम लोग क्वेश्चन में बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आता है कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है। तो HD कुमारस्वामी। देखिए कर्नाटक के क्वेश्चन, जितने भी फेमस राज्य हैं जिन पे अभी कुछ ना कुछ मामले भी जिन पे उठे हैं, जिन राज्य में कुछ ना कुछ हुआ है, वो सब आपको याद होने चाहिए। याद रखिए कर्नाटक में भी हाल ही में मामला उठा था, तो कर्नाटक में भी क्वेश्चन आ गया, ठीक है। तो जितने भी राज्य जिन पे जो भी क्वेश्चन उठे हैं वो सब चीज़ें आप लोग याद कर लीजिए। देखिए सारे के सारे राज्य के मुख्यमंत्री याद कर लीजिए, सारे राज्य के राज्यपाल याद कर लीजिए, मुख्यमंत्री जो है उनका भी नाम याद कर लीजिए, राज्यपाल के नाम याद करिए, मोदी जी जहाँ जगह हैं वो चीज़ों का आप नाम याद कर लीजिए। अगला सिंपल क्वेश्चन आया था कि महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था। खाली आपसे सन पूछा था, 1869 इसका सही हो गया, सही आंसर होगा। महात्मा गांधी का जो जन्म था वो 1869 में हुआ था। देखिए एक क्वेश्चन ये आया था दादा साहब फाल्के पुरस्कार से। तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार ये भारतीय सिनेमा में दिया जाता है, इसको भारतीय सिनेमा का सबसे बड़ा पुरस्कार भी कहा जाता है, ठीक है। लाइफ टाइम अचीवमेंट दिया जाता है, ठीक है, आजीवन योगदान के लिए दिया जाता है। तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार पूछा गया था किस श्रेणी में दिया जाता है, तो याद रखना आपको कि भारतीय सिनेमा में दिया जाता है, ठीक है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार। चलिए लास्ट 2 क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं कि हेलीकॉप्टर के आविष्कारक। देखिए आपको सबको पता प्लेन के सभी आविष्कारक जानते हैं, हेलीकॉप्टर के जो आविष्कारक हैं वो है इगोर सिकोर्स्की और पॉल कोर्नू, ठीक है। हेलीकॉप्टर के जो आविष्कारक हैं वो 2 लोग हैं, पहला नाम है इगोर सिकोर्स्की और पॉल कोर्नू, ये सही आंसर है। सिक्किम के राज्यपाल पूछा था। देखिए सिक्किम में अभी हाल ही में मामला काफ़ी आया था, तो आपको मैंने बता दिया पहले भी कि आप सभी राज्यों के राज्यपाल और मुख्यमंत्री याद कर लीजिए। तो ये हैं श्रीनिवास पाटिल, ठीक है, सिक्किम के जो राज्यपाल हैं वो हैं श्रीनिवास पाटिल। तो दोस्तों ये मैंने दूसरे स्टेप के आपको क्वेश्चन करा दिए हैं। जैसे ही मुझे सारे के सारे सबके क्वेश्चन मिलते जाएंगे, शाम को हम कंप्लीट लेके आएंगे कि मैथ में आज कुल मिला के कितने क्वेश्चन पूछे गए, जीएस में आज कुल मिला के कितने क्वेश्चन पूछे गए, और रीजनिंग में आज कुल मिला के कितने क्वेश्चन पूछे गए। तो सभी चीज़ें आपको मिलेंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को आप लोग जरूर देखिए। थैंक यू सो मच।